आप देख सकते हैं अल्लाह की कुदरत का नजारा। अफगानिस्तान में एक ऐसा पत्थर पाया गया जिसे हाथ से छुओ तो बहुत ठंडा लगता है, लेकिन उसमें गलती से कुछ लोहे का सामान रख दो तो पिघलकर खाक हो जाता है। अल्लाह अकबर। ये देखने के बाद खुद ब खुद जुबान से निकलाता है अल्लाह अकबर, यानी अल्लाह सबसे बड़ा है। आप खुद देखिए अल्लाह की कुदरत का नजारा।